नमस्कार, स्वागत है आपका कठुआ हलचल में। मैं आपका दोस्त सुतीन शर्मा और जिस तरह मैं आपको दिखाऊं, ये दृश्य है जम्मू कश्मीर के परवेज़ लखनपुर के। सड़कें बनी नहीं हुई है, जाम लगा हुआ है, ट्रैफिक पुलिस अपना काम कर रही है, परंतु टोल प्लाजा वाले भी टोल लेने में पीछे नहीं हट रहे। धड़ल्ले से जो है यहाँ से टोल लिया जा रहा है और देखिए जाम कितना लगा हुआ है। सड़क टूटी हुई है, पत्थर पड़े हुए हैं, मिट्टी पड़ी हुई है, पर कोई पूछने वाला नहीं है। तो बहरहाल एम्बुलेंस तक फंसी इसमें। मैं आपको साफ तौर पे बता दूं, नेशनल हाईवे अथॉरिटी जो है वो बिल्कुल गहरी नींद में सोई है। कोई उनका अधिकारी नहीं पूछता। हाँ, पूछते तब है जब टोल किसी का नहीं कटता ना, तो तब आ जाते हैं कि भैया आपका टोल नहीं काटा, हम आगे जो है वो जो बैरियर लगे होते हैं ना वो नहीं खोलेंगे। तो ये हाल है जम्मू कश्मीर के परवेज़ लखनपुर का और ये है यहाँ की ताज़ा तस्वीरें। अब पूरी वीडियो देखिए और अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।